ये आवाज सबने सुनी है, पर क्या आप जानते हो नकल्स क्रैक क्यों करते हैं? हमारे जॉइंट्स के अंदर होती है सिनोवियल फ्लूइड, और जब आप फिंगर्स को खींचते हो तो प्रेशर चेंज होता है, जिसे एक गैस बबल बनता है और पॉप कर जाता है। बस वही साउंड होती है क्रैक की। लोग कहते हैं ज्यादा क्रैक करोगे तो आर्थराइटिस हो जाएगा, बट स्टडीज ने प्रूव किया नो लिंक। तो चिल मारो, नकल क्रैकिंग सेफ है, बस थोड़ा अनोइंग हो सकता है। बॉडी की अमेजिंग फैक्ट्स के लिए फॉलो करो #नकल क्रैक #English Facts #Science Shorts।